हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम आपके लिए ड्रिल की वीडियो बना रहे हैं। ड्रिल को कैसे ठीक करते हैं। तो आज हमने ये ड्रिल खोल लिया है। खोलना तो बहुत आसान है। खोल ली इन सारी ड्रिल ने और अलग कर लियो। इंगो आर्मेचर ख़राब है, मैं पहला चेक कर लियो सारों की। तो थाने बस आर्मेचर बदलना दिखा दिया हमें क्या बदल लीजिए को, और कार्बन की एंगल लगेंगे ना ये सारों की थाने दिखा देना। तो वीडियो देखता रहियो थे सारा। खाली अंदर वो लिए नए आर्मेचर वो सगा हुई है सेम डिट्टो। ये नंबर हुआ है कार्बन का। तो पेयरिंग इंग मुँह काट के ये मैं डाल दिया। लगे वो सेफ्टी पत्र inventar है आर्मेचर है दोनों का डबड़े ठीक है। Udah ya, kabel.